गाइस, आज हमारे घर आ गए बर्ड्स वर्ल्ड और वो अकेले नहीं आए, साथ में एक क्यूट सा जर्मन शेफर्ड पपी और एक लासा का पप भी लेके आए जो अपने नए ओनर के लिए ऑर्डर के लिए रेडी था। जाने से पहले इन्हें थोड़ा फ्रेश और क्लीन करना था, इसीलिए वो इन्हें हमारे घर लेके आए थे ताकि ये मेरे शैम्पू का प्रॉपर इस्तेमाल कर सके। इसलिए मैंने उसे तुरंत एक शर्त रख दी कि मेरे जिम्मी को भी नहलाना पड़ेगा और बस हमारी डील वही पक्की हो गई। सबसे पहले जर्मन शेफर्ड पपी को नहलाया गया, उसके बाद लासा का बात हुआ और सबसे आखिर में मेरे जिम्मी भी फ्रेश बात के लिए रेडी था। नहाने के बाद हमने उसे टॉवेल से पोंछा ताकि वो जल्दी ड्राई हो जाए और वो अपने नए ओनर के घर जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। साथ ही जिमी का भी बात कंप्लीट हो गया और अब वो पहले से भी ज्यादा क्लीन, फ्लफी और ब्यूटीफुल लग रहा है, एकदम फ्रेश एंड रॉयल लुक में।